أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على البشير النذير إمامنا وقائدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد محترم ذمہ داران مجلس اسٹیج پر جلوہ فروز اہل علم محترم سامعین کرام اور خواتین اجلاس السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یقیناً اللہ تعالیٰ کے گھروں میں جمع ہونا اور دین کی باتیں سننا اور سیکھنا ایک مومن کے لیے بڑے فخر اور شان کی بات ہوا کرتی ہے اور دوسری بات جب دین سکھانے والے مستند اور معتبر اہل علم ہوں جو کتاب و سنت اور صحیح منہج کی روشنی میں ہمیں دین کی معلومات دیتے ہوں تو مومن کے لیے ایک سنہرا موقع ہوا کرتا ہے کہ ان سے دین کی باتیں سنیں اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ محترم سامعین، یہ جو ہیگڑے نگر کا علاقہ ہے، میں 1992 سے یہاں سے میرا تعلق ہے۔ میرا داخلہ جامعہ محمدیہ منصورہ بنگلور میں 1992 میں ہوا، اور یہ ہمارے ماموزاد بھائی شیخ عبداللہ محمد حفیظہ اللہ بھی ہمارے ساتھ مولوی گھر سے پڑھا کرتے تھے۔ تو 1992 سے لے کر 1994 تک 3 سال میں نے یہاں پر حفظ کیا۔ تو اس وقت صرف ایک ہی ایک مسجد اہل حدیث تھی جو جامعہ محمدیہ میں موجود تھی۔ پھر اس کے بعد مرور زمانہ کے بعد اللہ رب العالمین نے اہل علم کے فضل و کرم سے یہاں پر تقریباً 4 یا 5 مسجدیں آباد کیں، اور دن بدن موحدین کی تعداد یہاں پر بڑھتی جا رہی ہے، خالص کتاب و سنت پر چلنے والوں کی تعداد بھی بڑھتی جا رہی ہے۔ اور دیکھا اور سننے میں بھی آتا ہے کہ جو مساجد اہل حدیث یہاں پر موجود ہیں وہ اپنی تنگی دامہ کی شکایت کرتی ہیں، یعنی مساجد تنگ ہوتی جا رہی ہیں اور مصلی بڑھتے جا رہے ہیں۔ یقیناً یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا فضل و احسان ہے کہ اللہ رب العالمین نے ملک کے ہر گوشے میں، ہر خطے زمین پر صحیح منہج پر عمل کرنے والے موحدین کو اعزاز بخشا ہے کہ وہ جہاں بھی رہتے ہیں دین پر عمل کرنے کے ساتھ ساتھ، توحید پر عمل کرنے کے ساتھ ساتھ اس کی نشر و اشاعت بھی کیا کرتے ہیں۔ تو لہٰذا یہ جو مساجد ہوا کرتے ہیں خصوصیت سے، موحدین جہاں پر جمع ہوا کرتے ہیں، ان مساجد سے جڑے رہنا، پھر ان میں جو علماء اکرام مختلف انداز سے خدمت کیا کرتے ہیں، خطبات جمعہ کی روشنی میں، خطبات جمعہ کے طور پر، مختلف دروس کے طور پر ان سے استفادہ کرنا، یہ ہر بندے مومن کی ایک عادت ہونی چاہیے۔ محترم سامعین، مختصر سی اس تمہید کے بعد مجھے جو عنوان دیا گیا ہے وہ اتحاد و اتفاق کی اہمیت اور ضرورت اور اس کے لیے شرعی تقاضے۔ محترم سامعین، ہمارا مذہب اسلام ہمیں جہاں عبادات سکھاتا ہے، عقائد کی باتیں بتاتا ہے، عبادات کے طور طریقے، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ کے طور طریقے بتاتا ہے، تجارت و سیاست کے اصول بتاتا ہے، خانگی معاملات، نکاح وغیرہ کے طور طریقے، وراثت کے مسائل بتاتا ہے، تو ان تمام میں جہاں مختلف احکام ہمیں ملتے ہیں اس میں اگر بغور دیکھا جائے تو ایک بات ہمیں کھل کر، ہمیں ایک بات واضح طور پر نظر آتی ہے کہ اسلام میں اجتماعیت ہے، اسلام میں اجتماعیت ہے، اسلام میں اتحاد و اتفاق ہے۔ دیکھیں، ہر مسلمان پر سب سے اہم جو عبادت فرض کی گئی ہے وہ نماز ہے جو 5 وقتہ ہے، اور اس کے ساتھ 2 شرائط بھی رکھے گئے ہیں کہ ان الصلاۃ کانت علی المؤمن کتابا موقوتا، نماز مسلمانوں پر فرض بھی ہے، اس کے ساتھ ساتھ باجماعت اس کے ساتھ ساتھ وقت پر بھی فرض ہے۔ سارے مسلمان، ہر علاقے کے سارے مسلمان 5 وقتہ نمازوں کے لیے ایک مخصوص وقت میں آتے ہیں، یہ پہلی چیز۔ اور دوسری چیز یہ کہ جہاں پر نماز فرض کی گئی ہے، جہاں پر نماز اوقات میں فرض کی گئی ہے، وہیں پر نمازوں کو
باجماعت انداز فرض کیا گیا ہے. یہ نہیں کہا گیا کہ ہر مسلمان اپنے اپنے طور پر اپنے اپنے علاقے میں پڑھ لے, اپنے اپنی جگہ پر پڑھ لے, نہیں. اس کے لیے مساجد بنوائی جاتی ہیں, مصلے بنوائے جاتے ہیں, مراکز بنوائے جاتے ہیں. یہ جو ہے اسلام کے اندر مختلف عبادات میں ہمیں اتحاد و اتفاق کا درس دیا جاتا ہے. آپ دیکھیں حج, حج جیسی عبادت دیکھیں. اسلام کا ہم رکن ہے, پانچواں رکن ہے. جو بھی مستطیع حج کا ارادہ کر کے نکلتے ہیں دنیا بھر سے, مشرق مغرب شمال جنوب تمام سے ایک جگہ جمع ہوتے ہیں, مخصوص ایام میں جمع ہوتے ہیں. 8 ذی الحجہ سے لے کر 13 ذی الحجہ تک تمام حاجی ایک مقام پر جمع رہتے ہیں اور ہر رکن کو ایک ساتھ ادا کیا کرتے ہیں. تمام ایک ساتھ منا میں ہوتے ہیں, تمام ایک ساتھ عرفہ میں ہوتے ہیں, پھر تمام واپس مزدلفہ میں ہوتے ہیں, پھر تمام واپس منا کو آتے ہیں, پھر تمام جمرات کو کنکریاں مارتے ہیں. تو اسلام میں جو عبادات ہیں, مختلف عبادات کو اجتماعی سے جوڑا گیا ہے. یہ بتایا گیا ہے کہ امت مسلمہ کے لیے فلاح و بہبودی, کامیابی اور کامرانی, دنیا اور آخرت کی بھلائی صرف اور صرف اتحاد میں مضمر ہے, اتحاد و اتفاق میں مضمر ہے. اور قرآن کریم کی بہت سی آیات میں, لا تعداد آیات میں ہمیں اتحاد و اتفاق کا درس دیا گیا. مشہور و معروف آیت ہے سورۃ آل عمران کی, اللہ رب العالمین نے فرمایا واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا. اے مسلمانوں, تم اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور آپس میں اختلاف مت کرو, تفرقہ بازی مت کرو, گروپ بندی مت کرو, گروہ بندی مت کرو. اس سے جو ہے تمہاری طاقت بکھر جائے گی, تمہاری قوت کم ہو جائے گی, تمہاری شان و شوکت ختم ہو جائے گی اور تمہارا وزن نہیں رہے گا. تو اتحاد و اتفاق کے بہت سے فوائد ہیں جو انسان کی اپنی انفرادی زندگی پر, انسان مومنوں کی اجتماعی زندگی پر اور تمام مسلمانوں کی اجتماعیت پر بہت اچھے اثرات کو ڈالا کرتی ہے. قرآن کریم میں مختلف آیات میں اللہ رب العالمین نے ہمیں اتحاد کا حکم دیا, اتفاق کا حکم دیا, اور اس کے برخلاف اختلافات سے, تفرقہ بازی سے, گروہ بندی سے اور گروہ بازی سے ہمیں بچنے کا حکم دیا. اللہ رب العالمین نے فرمایا ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. اے مومنو, ان لوگوں کی طرح نہ ہو جاؤ جن کے پاس دلائل آنے کے باوجود بھی وہ لوگ اختلاف کا شکار ہو گئے. محترم سامعین, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں مختلف مقامات پر اتحاد کا درس دیا, اور وہ ساری چیزیں جو اتحاد کو پیدا کرتی ہیں اس کے کرنے کا حکم دیا. پھر وہ ساری چیزیں جو امت مسلمہ کی اتحاد و اتفاق کو ختم کر دیتی ہیں اس سے ہمیں بچنے کا یہ حکم دیا. تمام چیزوں کو خلاصہ یہی ہے کہ مسلمانوں میں اتحاد رہے, اتفاق رہے, مسلمان ایکجٹ ہو کر رہیں اور مسلمانوں کی ساری طاقتیں, ساری قوتیں جمع ہو کر اسلام کی تائید میں صرف ہو, اسلام کی بقا کے لیے, اسلام کی بقا کے لیے صرف ہو, اعلی کلمۃ اللہ کے لیے صرف ہو, اور وہیں پر اسلام کی, مسلمانوں کی ساری طاقتیں مستمع ہو کر دشمنان اسلام کے خلاف صرف ہوں. یاد رکھیے, جب مسلمان اتحاد میں رہیں گے, اتفاق سے رہیں گے, مل جل کر رہیں گے, ایک جٹ ہو کر رہیں گے, تو بڑی قوت میں رہیں گے, بڑی طاقت میں رہیں گے, ان کی شان و شوکت رہے گی, دشمن ان سے کامتا رہے گا, دشمن ان سے دور بھاگتا رہے گا, دشمن حملہ کرنے کی سوچے گا نہیں, دشمن نقصان پہنچانے کی سوچے گا نہیں. اور دشمن اسی وقت مسلمانوں کو نقصان پہنچانا چاہے گا اور نقصان پہنچائے گا بھی اسی وقت جب ان میں اتحاد نہ ہو, اتفاق نہ ہو, اجتماعیت نہ ہو اور وہ ایک جٹ نہ رہیں, مل جل کر نہ رہیں. تو قرآن کریم کی لا تعداد آیات میں, احادیث نبویہ میں ہمیں اتحاد اتفاق درس دیا گیا. صحیح مسلم کی روایت ہے, راوی حدیث فرماتے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں ہمیشہ صفیں درست کیا کرتے تھے. شروع میں ہمیشہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر ایک کی صفیں اپنے ہاتھوں سے درست کیا کرتے تھے. کان یمسح, کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمسح مناکبنا فی الصلاۃ فیقول استو ولا تختلفوا. کہتے تھے کہ اپنے ہاتھوں سے ہمارے کندھوں کو دباتے اور ہمارے صفیں درست کیا کرتے تھے اور کہتے تھے کہ صفیں درست رکھو, نماز میں اپنی صفیں درست رکھو اور الگ الگ نہ رہو, کٹ کٹ کے نہ رہو, ہٹ ہٹ کے نہ رہو. پھر اس کے بعد کہا ولا تختلفوا فتختلف قلوبکم, اگر تم الگ الگ رہو گے, دور دور رہو گے,
तो तुम्हारे दिल भी दूर दूर हो जाएंगे, तुम्हारे दिल भी दूर दूर हो जाएंगे, तुम्हारे दिल भी जो है कट जाएंगे। तो अबू मुसद इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, अबू मुसद वो फरमाते हैं इस हदीस के रावी हैं, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद सहाबा कराम का दौर आया, सहाबा कराम यहाँ पर से इख्तिलाफात होने लगे, तो कहा कि फ़अंतुमुल यौम अशद्दु इख्तिलाफन, तुम्हारे दरमियान आज ज़्यादा जो इख्तिलाफ पाया जा रहा है, इत्तेहाद की जो कमी पाई जा रही है, वह इस वजह से कि तुम्हारे नमाजों के अंदर सफ़ेद दुरुस्त नहीं है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम को नमाज के ज़रिए भी, सफ़ों की दुरुस्तगी के ज़रिए भी इत्तेहाद इत्तेफाक का दर्स दिया करते थे। मोहतरम सामईन, इत्तेहाद इत्तेफाक हम लोग बार बार सुनते हैं, बारहा सुनते हैं, खुतबात जुमा में, मुख्तलिफ दुरूस में, बड़ों की नसीहतों में, और मुख्तलिफ दीनी प्रोग्रामों में सुनते हैं, और किताबों में पढ़ते भी हैं। इत्तेहाद इत्तेफाक के फ़वाद क्या हैं, इनसे क्या क्या फ़ायदे हासिल होते हैं? सबसे पहली बात, ये अल्लाह ताला का हुक्म है, ये अल्लाह ताला का हुक्म है कि हम मुसलमान बहीसत मुसलमान, बहीसत कलिमा गो मुसलमान, जिस इलाके में रहें, जिस जगह पर रहें, हमारी एक इज्तिमाईयत हो, हम मुत्तहिद बन कर रहें, हम एकजुट होकर रहें, मिलजुल कर रहें, ये अल्लाह ताला का हुक्म है जिस पर हमें बहर सूरत अमल करना है। एक और फ़ायदा ये है, इत्तेहाद इत्तेफाक से उखुव्वत ईमानी आती है, ईमानी भाईचारा की आती है, हर मुसलमान को हम लोग अपना भाई समझेंगे। जैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन का कौल है, इन्नमल मोमिनून इख्वा, सारे मोमिन आपस से जो भाई भाई हैं, इसकी सही तस्वीर हमें इत्तेहाद इत्तेफाक में नजर आएगी। इत्तेहाद इत्तेफाक से उखुव्वत ईमानी, भाईचारगी, अपनाइयत, उल्फत, मोहब्बत और दिल जमई, यकसुई, ये सारी चीज़ें इत्तेहाद इत्तेफाक से हमें मिलती हैं। और इसी तरह इत्तेहाद इत्तेफाक से ताकतें मजबूत होती हैं, मुसलमान आपस में मजबूत हो जाते हैं, भले तादाद में थोड़े ही क्यों ना हो, अददी एतबार से कलील तादाद में क्यों ना हो, लेकिन बाहमी इत्तेहाद की वजह से, इत्तेफाक की वजह से अल्लाह ताला की मदद पर उनके शामिल हाल हुआ करती है, कुव्वत आया करती है। फिर इसी तरह इज्तिमाईयत से, इत्तेहाद और इत्तेफाक से बड़ी बड़ी मुश्किलों को टाला जा सकता है, बड़ी बड़ी मुश्किलों को टाला जा सकता है, बड़ी बड़ी आफतों और मुसीबतों को दूर किया जा सकता है, इत्तेहाद का फ़ायदा हुआ करता है, इज्तिमाईयत का फ़ायदा हुआ करता है। मैं आपको एक हदीस सुनाता हूँ, मशहूर मारूफ हदीस है, आपने सुना होगा कि हश्र के मैदान में जब हश्र बरपा होगा, सारे लोग परेशान हाल होंगे, और जो है हर इंसान परेशान हाल होगा, नफसी नफसी का आलम होगा, यौम यफिरुल मरु मिन अखीह व उम्मिही व अबी व साहिबती व बनी, बाप बेटे से भाग रहा होगा, हर कोई एक दूसरे से भाग रहा होगा, परेशानी का आलम होगा। उस वक्त अल्लाह रब्बुल आलमीन दिलों में इल्हाम करेगा लोगों के, ये सारी बने नौ इंसान, सारे मुसलमान, वो सोचेंगे कि इस मुसीबत से नजात हासिल करने का, हशर के मैदान की इस परेशानी से नजात हासिल करने का एक तरीका ये हो सकता है कि हम अंबिया किराम के पास जाएं, जाकर उनसे सिफारिश तलब करें कि वो अल्लाह ताला के पास हमारी सिफारिश करें, यानी अंबिया किराम के ज़रिए से अल्लाह ताला के ज़रिए सिफारिश करवाएं। तो बनी इंसान कहेंगे लविस तशफ़ना इला रब्बिना हत्ता युरीहना मिन मकानिना, क्यों ऐसा क्यों नहीं हो सकता कि हम अंबिया किराम के पास जो है सिफारिश के लिए जाएं, ताकि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें इस मुसीबत से निजात दे दे। देखिए नफसी का आलम, हशर का मैदान, उसकी हौलना क्या, ऐसे मौके पर किसी के दिल में यह ख्याल नहीं आएगा मैं तन्हा जाऊँ किसी नबी के पास, मैं तन्हा जाऊँ इब्राहिम के पास, मैं तन्हा जाऊँ शुएब के पास, मैं तन्हा जाऊँ यूसुफ के पास, नहीं, सब कहेंगे कि हैं हम मुत्तहिद होकर जाएंगे। जमा का से गया हदीस लविस तशफाना, ऐसा क्यों नहीं हो सकता कि हम सारे मिलकर अंबिया कराम के पास जाएं और जाकर अल्लाह ताला से सिफारिश करवाएं। तो इज्तिमाईयत के, इत्तेहाद इत्तेफाक के बड़े फ़वाद हुआ करते हैं। वहीं पर जहाँ इत्तेहाद ना हो, इत्तेफाक ना हो, अपनाइयत ना हो, उसके बहुत से नुकसान हुआ करते हैं। ये कि लोगों में दूरियां, नफ़रतें, अदावतें, कदूरतें, बाहमी दूरियां, फिर इसी तरह जो है इत्तेहाद ना होने की सूरत में मुंतशिर होने की वजह से, बिखरे हुए होने की वजह से किसी भी काम में कामयाब नहीं हो पाते हैं। कोई भी बड़ा काम, कोई अहम काम, उसमें कामयाबी हासिल नहीं होती है। फिर इसी तरह हमारी ना इत्तेफाक की वजह से, हमारे मुंतशिर होने की वजह से, हमारे दरमियान इत्तेहाद इत्तेफाक ना होने की वजह से, हम जहाँ कमज़ोर होते हैं,
हम जहां पर कमजोर हो जाते हैं हमारा दुश्मन मजबूत हो जाता है। यह सबसे बड़ा नुकसान हुआ करता है और इस नुकसान को उम्मत मुस्लिमा झेल रही है। जहां हम में इतिहाद नहीं होगा, इत्तेफाक नहीं होगा, हमारे में आपसी मोहब्बत नहीं रहेगी, एकजुट नहीं होंगे, हम कमजोर तो जरूर हो जाएंगे लेकिन हमारी कमजोरी के साथ साथ हमारा दुश्मन वो किसी भी नाहिए से हो, सियासी दुश्मन हो, हमारा किसी भी नाहिए से जो हमारा दुश्मन हुआ करता है वो मजबूत हो जाएगा। ये जो दुश्मन का मजबूत होना हमारे खिलाफ, ये सबसे बड़ा नुकसान हुआ करता है। तमाम नुकसान पे सबसे बड़ा जो नुकसान हुआ करता है वह यही कि हमारे अदम इतफाक की वजह से, हमारे मुतहद ना होने की वजह से हमारा दुश्मन मजबूत हो जाएगा। हिंदुस्तानी जो हालात हैं हम देख रहे हैं कि वाकई ऐसा हो रहा है। मुसलमानों में इतिहाद ना होने की वजह से, इतफाक़ ना होने की वजह से मुसलमान कई महाज पर, बहुत से महाजों पर, बहुत से मकाम पर शिकस्त पर शिकस्त खा रहे हैं। मोहतरम सामीन, असबियत ये हमारे इतिहाद के लिए जहर हलाहल है। असबियत के माने हुआ करते हैं इंसान का किसी एक मसले में अपनेपन की वजह से, भले वो हमारा रिश्तेदार है या हमारा हम जबान है या हमारा दोस्त है या किसी चीज़ में हमारा साथी है, हम हक को छोड़ करके सिर्फ वो हमारा अपना होने की वजह से उसकी ताइद में आ जाएं और हमारे मुखालिफ से जो हक पर होने के बावजूद भी हमारा हमनवा ना होने की वजह से उसकी मुखालफत पर आ जाएं, जिस असबियत कहा जाता है, ये हमारे इत्तेहाद के लिए जहर हलाहल है। असबियत ये जाहिलियत का काम है और असबियत इतिहाद इतफाक को तोड़ने के लिए सबसे बड़ी चीज़ हुआ करती है। और हमारे दरमियान भले वो इलाकाई सतह पर हो, लिसानी जबान की सतह पर हो या ताल्लुकात की सतह पर हो, सियासी सतह पर हो, बहुत से मकामात पर असबियत हमारे दरमियान पाई जाती है। किसी दोस्ती की बुनियाद पर, रिश्तेदारी की बुनियाद पर या अपनी तजारती ताल्लुकात की बुनियाद पर या अपने ज़ाती मफाद की वजह से जो असबियत हुआ करती है वो हमारे लिए जहर हलाहल हुआ करती है। याद रखिए, असबियत ये जाहिलियत की चीज़ है, इस्लाम का असबियत से कोई ताल्लुक नहीं है। मैं आपको हदीस सुनाता हूँ, सही बुखारी मुस्लिम के अंदर और सही इब्न हिब्बान के अंदर मुख्तलिफ अल्फाज हदीस आई है। एक जंग के मौके पर अंसार और मुहाजरी सहाबा कराम दो तरह के थे, मतलब इलाकाई एतबार से, एक मुहाजरीन जो मक्का से हिजरत करके मदीना आए हुए थे और वो अंसार मुहाजिर कहलाए, और अंसार जो मदीने में रहने वाले थे। और कुरान करीम में और अहादीस रबिया मुख्तलिफ मकामात पर अंसार मुहाजिर का लफ्ज़ आया है। तो एक सहाबा कराम में किसी वजह से एक मुहाजिर सहाबी ने एक अंसारी को मार दिया, पैर लग गया जानबूझ के या अनजाने में, या किसी वजह से एक मुहाजिर सहाबी ने एक अंसारी को लात मार दी। अब वो जो अंसारी सहाबी थे जिनको मार पड़ी थी, वो चाहते तो उनको डांट सकते थे या खिसास के तौर पर वो भी एक मार मार सकते थे। उन्होंने जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया वह असबियत वाला लफ्ज़ था। उन्होंने कहा, या अल अंसार, ए अंसारी हो कहाँ हो, आओ मेरा दिफा करो, मुझे बचाओ। तो सारे अंसारी सहाबी अपने अंसारी साथी की मदद के लिए उस मुहाजिर के खिलाफ जमा हो गए और मुहाजिर साहब ने देखा कि बहुत से अंसारी आ गए हैं मेरे खिलाफ में, तो उन्होंने कहा, या अल मुहाजरीन कहाँ हो, आओ मेरी ताइद के लिए। तो या अल मुहाजरीन या अल अंसार ए अंसारियो ए मुहाजिरो, ये जो अल्फाज सुने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको बहुत गुस्सा आया। आपने कहा, महादी दावल जाहिलिया, ये जाहिलियत का नारा क्या चीज़ है, ये तो जाहिलियत की बात है ये कि आप सिर्फ असबियत की बुनियाद पर किसी को पुकारो। हाँ, मार लग गई तो किसी को पुकार सकते थे मदद करने के लिए या उनको जो है डांटने के लिए, लेकिन असबियत के नारा देना, आपने कहा दऊहा, इस तरह की बातें छोड़ दो, इस तरह की जहनियत ख़त्म करो, फ़इन्हा मुनतिना फ़इन्हा खबीसा, इस तरह की असबियत, इस तरह की जहनियत खबासत है, ये बदबूदार है। तो असबियत जो है हमारे इतिहाद इतफाक़ को ख़त्म कर दिया करती है। फिर मोहतरम सामईन, शैतान यही चाहता है कि मुसलमान हर महाज पर नाकाम रहे। तो शैतान की बड़ी ख्वाहिश हुआ करती है कि वो मुसलमानों को किसी भी तरीके से इतिहाद से दूर रखे, इत्तेफाक से दूर रखे। मैं आपको एक हदीस सुनाता हूँ, सही मुस्लिम की रिवायत है, रसूलुल्लाह ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्ना शैतान कद यईसा अन यअबुदहुल मुसल्लून फी जज़ीरतिल अरब वलकिन बित तहरीश बैनहुम, शैतान
इस बात से मायूस हो चुका है कि जज़ीरतुल अरब के अंदर यानी अरब के इलाके के अंदर कोई उसकी इबादत नहीं करेगा, यानी अरब के इलाके में बुतपरस्ती नहीं होगी, ये शैतान जान चुका है। लेकिन शैतान तुम्हारे दरमियान तहरीश इख्तिलाफात के ज़रिए से, इंतशार के ज़रिए से, दुश्मनी के ज़रिए से तशवीश पैदा करके वो अपना मकसद पूरा करेगा। तो याद रखिए, इत्तेहाद इत्तिफाक का ना होना, इंतशार का होना, इख्तिलाफात का होना, तफरकाबाजी का होना, गुरोहबंदी का होना, ये शैतान की ख्वाहिश है, ये शैतान की कोशिश है और शैतानी काम की अलामत है, शैतानी चालबाजी है, जो हम मुसलमानों को इससे दूर रहना चाहिए। एक और बात मोहतरम सामईन, इत्तेहाद इत्तिफाक को कायम करने की हर कोई दावत देता है, खुतबात जुमा में हो, मुख्तलिफ दुरूस में हो, बड़ों की नसीहतों में हो, मुख्तलिफ प्रोग्राम के ज़रिए से हो, हर कोई कहता है कि मुसलमान आपस में इत्तेहाद पैदा करें, इत्तिफाक पैदा करें, तफरकाबाजी ना करें, दुश्मनी ना करें, गुरोहबंदी ना करें, हर कोई इसका दावा करता है, इसकी दावा देता है, हर कोई इसकी तबलीग करता है, इसकी तालीम देता है। लेकिन क्या सिर्फ ज़बानी दावे से, ज़बानी जमा खर्च से कोई चीज़ आ सकती है, इत्तेहाद पैदा हो सकता है, इख्तिलाफ दूर हो सकता है? नहीं, इसके लिए हमें बड़ी कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं, एक सीढ़ी नीचे उतर कर बात करना पड़ता है, अपने बड़पन को दूर रखना पड़ता है, अपनी ख़ानदानी वजाहत, हमारा बड़पन, हमारा मकाम मर्तबा, हमारी हैसियत, उन तमाम को थोड़ा नज़रअंदाज करके कुछ सीढ़ियाँ नीचे उतर कर ही बात करना पड़ता है, इसी में खैर हुआ करता है। वरना कोई कहे कि मैं ही बड़ा हूँ, मैं ही सरदार हूँ, मैं ही सबसे बड़ा इल्म वाला हूँ, मेरी ही बात चलेगी, मैं जो कहूँगा वो हर्फ आखिर होगा, मेरे कहने के मुताबिक ही चलना पड़ेगा, ये ज़हने तक किसी में आती है, भले वो कितना बड़ा सरदार क्यों ना हो, कितना बड़ा कौम का लीडर क्यों ना हो, कितना बड़ा अल्लामा आलिम क्यों ना हो, इत्तेहाद इत्तिफाक कभी कायम हो नहीं सकता मुसलमानों में। तो इसके लिए ज़रूरी है, ख़ास तौर पर जो बड़े हुआ करते हैं, मसाजिद के ज़िम्मेदारान, मदारिस के ज़िम्मेदारान, इलाके के बड़े उलमा, मुसलमानों के लीडरान, इन तमाम के लिए ज़रूरी है कि मुसलमानों को मुत्तहिद करने के लिए, मुत्तफिक बनाने के लिए, इंतशार को दूर करने के लिए, तफरकाबाजी को ख़त्म करने के लिए अपने मकाम मर्तबे को थोड़ा कुर्बान करें, एक सीढ़ी दो सीढ़ी नीचे उतर कर बात करें, अपनी अना की कुर्बानी दें। मैं आपको मिसाल देता हूँ, हदीस की बहुत सी किताबें, बुखारी, मुस्लिम, अबू दाऊद, तिर्मिज़ी, नसाई, इब्ने माजा, मुअत्ता मालिक, मुस्नद अहमद, सही, इब्ने खुज़ैमा, सही इब्ने हिब्बान, सुनन बैहक़ी, दारुल्खुदनी, अपने नाम सुना होगा मुख्तलिफ दुरूस में। हदीस की सबसे पहली जो किताब लिखी गई मुअत्ता मालिक है। कौन सी किताब है? मुअत्ता मालिक। इमाम मालिक रहमतुल्लाह जो है उसके मुअल्लिफ हैं। इमाम मालिक रहमतुल्लाह मशहूर मारूफ मुहद्दिस, मदीने में पैदा हुए, पूरी ज़िंदगी मदीने में गुजारे, मस्जिद नबवी में रसूलल्लाह की खबर के पास बैठकर दर्स दिया करते थे, 179 हिजरी में आपका इंतकाल हुआ, और हदीस की सबसे पहली जो किताब लिखकर लोगों के हाथों में आई वो इमाम मालिक ही के मुअत्ता मालिक। बड़ी उम्दा किताब है, हदीस और फिक्र दोनों को जमा कर दिया गया है, बड़ी उम्दा किताब थी। खिलाफत बनी अब्बासिया के अंदर जो उस वक्त खुलफा मौजूद है सब ने इस किताब का मुताला किया। एक मरतबा हारून रशीद जो बहुत बड़े अब्बासी खलीफा थे, अपने अब ना जानते होंगे, उनके दो बेटे तमीन और मामून, तो हारून रशीद इमाम मालिक रहमतुल्लाह से बड़ी मोहब्बत किया करते थे मुहदीस होने की वजह से। तो हारून रशीद इस किताब की अजमत को जानते थे कि बड़ी उम्दा किताब है, फ़िक्र के हदीस के सारे मसाइल में जिक्र किए गए हैं, एक मुसलमान के लिए जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो सारी बातें से मौजूद हैं। इमाम मालिक से कहा कि क्यों ना आपकी इस किताब मुअत्ता को काबतुल्ला में लटका दी जाए, आलम इस्लाम में जितने मुसलमान हैं, थोड़ा आवाज़ ही मत करो, आलम इस्लाम में जितने मुसलमान हैं उन तमाम मुसलमानों के लिए इस किताब को मरजा बना दिया जाए और कावतुल्ला में इसको नुस्खे लगा दिए जाएं और सारे मुसलमान शहरों में इस किताब के नुस्खे बना करके भेज दिए जाएं ताकि सारे मुसलमान इसी किताब पर जो है अमल करते रहें, अपने मामलात में, इबादात में, अकायद में इसी किताब के मुताबिक ज़िंदगी गुजारें। ये बात किसने कही थी? एक खलीफा, बादशाह वक्त का, जिसके पास सारे इख्तियारात हुआ करते हैं, दौलत की रेल पेल हुआ करती है, उसका एक हुक्म जो है सारे मुसलमानों के लिए तामिल करना वाजिब हुआ करता है। लेकिन जहाँ एक बादशाह का हुक्म था वहीं पर इमाम मालिक की अजीम शख्सियत भी थी। अगर हम में से कोई होता ना तो बहुत खुश हो जाते कि मेरी किताब को सारी दुनिया में भेजा जा रहा है,
मेरी किताब को सारी दुनिया में नाफिज़ुल अमल करार दिया जा रहा है, अपने अपने आप में बड़े हो जाते हम, फूले खुशी से फूले नहीं समाते। लेकिन इमाम मालिक वो मुहदिस थे, वो फ़कीह थे, वो पूरी उम्मत की भलाई चाहते थे, पूरी उम्मत मुस्लिमा की भलाई चाहते थे। उन्होंने कहा कि अय्युहल मुमिनीन ये काम मत कीजिए, सिर्फ मेरी एक किताब को सारे मुसलमानों के लिए अमल के लिए वाजिब करार देना, इस पर सारे मुसलमानों के अमल को लाजिम करार देना, ऐसा मत कीजिए। क्यों? फ़इन्न असहाब मुहम्मदीन तफर्रक़ू फ़िल बिलाद, सहाबा कराम और ताबीन मुख्तलिफ शहरों में फैल चुके हैं, मुख्तलिफ ममालिक में फैल चुके हैं, और फ़ुरूई जो मसाइल हैं यानी नमाज में जो है रफ़ुल यदैन करना है नहीं करना है, कहाँ करना है, कितने मरतबा करना है, फिर इसी तरह रुयत हिलाल का मसला है, मुख्तलिफ मसाइल में सहाबा कराम की अलग अलग राय हैं, अलग अलग राय हैं। तो ऐसा मत कीजिए, छोड़ दीजिए साहब, लोगों को अमल करने दीजिए। तो बताने का मकसद ये है कि बड़पन जो है ये हमारे इतिहाद को ख़त्म कर देता है। तो ज़रूरी है कि मसाजिद के ज़िम्मेदारान, मदारिस के ज़िम्मेदारान, इलाके के ज़िम्मेदारान, मुसलमान लीडरान, लोगों में इतिहाद इतफाक़ को क़ायम करने के लिए ज़रूरी है कि वो जो है अपने मकाम को, मरतबे को, बड़पन को, सरदारी को, ओहदे को हटा करके, नज़रअंदाज करके, उम्मत की फलाह बहबूदी की खातिर, उम्मत की खातिर जो है बात किया करें। यह इत्तेहाद इफ़ाक़ के लिए बहुत ज़रूरी हुआ करती है। मोहतरम सामईन, याद रखिए एक बात मैंने शुरू में आपसे कही थी कि जहाँ मुसलमानों में इत्तेहाद नहीं होगा, इत्तेफाक नहीं होगा, तफर्रक़ाबाजी होगी, दुश्मनियाँ होंगी, इख्तिलाफात होंगे, लड़ाई झगड़े रहेंगे, इससे मुसलमान तो कमज़ोर होंगे ही ज़रूर, और होते ही हैं, उनकी शान और शौकत ख़त्म हो जाएगी। लेकिन इससे बड़ा नुकसान वो दुश्मन फ़ायदा उठाता है, दुश्मन इससे मजबूत हो जाता है, दुश्मन देखता रहता है कि मुसलमान कहाँ मुंतशिर हैं, कहाँ उनमें कमज़ोरी पाई जाती है, मुसलमानों कैसे दबाया जा सकता है, कैसे अपने आप को बड़ा बनाया जा सकता है, दुश्मन इसी ताक में रहता है, दुश्मन ज़रूर फ़ायदा उठाएगा। मैं आपको एक तारीख की मिसाल देता हूँ। खिलाफत राशिदा के ज़माने में अली और मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा, एक तो अली बिन अबी तालिब रसूलल्लाह के दामाद, आपके चचाजाद भाई, और मुआविया, दोनों बड़े जलालुद्दीन सहाबी, लेकिन बतकाज़े बशरियत इस्तिहादी गलतियों की वजह से आपस में कुछ इख्तिलाफात थे, और हल्की फुल्की जो दोनों में कुछ लड़ाई भी हुई, जो जंगे सिफिन के नाम से जानी जाती है। एक एक ईसाई बादशाह सारे हालात को देख रहा था कि मुसलमानों में लड़ाई हो रही है, मुसलमान आपस में मुंतशिर हैं। उसने मुआविया को ख़त लिखा अली के ख़िलाफ़ भड़काते हुए। उसने कहा कि मुआविया, मैं जानता हूँ कि तुम दोनों में आपस में लड़ाई हो रही है, और मैं भी अच्छी तरह जानता हूँ कि खिलाफत के हकदार तुम हो। किससे बात कह रहा है? मुआविया से। कहा कि अली के मुकाबले में खिलाफत के ज्यादा हकदार तुम हो, और तुम्हारी अली से लड़ाई हो रही है, अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारी फौज, तुम्हारी ताई तेरे एक लश्कर भेजता हूँ जो अली का सर काट करके तुम्हारे पास लेकर आएंगे। नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। देखिए एक दुश्मन कैसे फ़ायदा उठाता है हमारी दुश्मनी, हमारे इख्तिलाफात का। उसने कहा कि मुआविया, अगर आप इजाज़त दें तो मैं अली का सर ऐसी फ़ौज के भेजूंगा जो अली का सर काट करके तुम्हारे पास लेकर आएंगे। जब ये खत मुआविया को पहुंचा, बहुत गुस्सा हुए, उन्होंने वापस पलटा ये खत लिखा, अखवानी तशाजरा फीमा, अखवानी तशाजरा, दो भाई हैं, सगे हैं, अली और मुआविया, ये दोनों किसी बात पर लड़ बैठे, फमा बालू तदखुल फीमा बैनहुमा, तुम क्यों आपस में जो है मुदाखलत कर रहे हो, दखल अंदाजी तुम क्यों कर रहे हो, तुम कौन होते हो कि दो सगे भाइयों के दरमियान लड़ाई में जो है अपना फायदा उठाने वाले। फिर उन्होंने कहा, इल्लम तखरुस, अगर तुम अपनी शरारत से बाज नहीं आए, मुसलमानों में फूट डालने से, मुसलमानों को नुकसान पहुंचाने की नीयत से अगर तुम बाज नहीं आए, अरसलतु लका जैशन अव्वलहु इंदी वाखिरहु इंदक, मैं ऐसी खतरनाक और बड़ी फौज भेजूंगा तुम्हारे खिलाफ जिसका पहला आदमी तुम्हारे पास रहेगा तो आखिरी आदमी मेरे पास रहेगा, या तू नी बिरासिक, जो तुम्हारे सर काट कर लेकर आएंगे, उकद्दिमुहु लिअली, और तुम्हारा सर काट करके मैं अली बिन अबी तालिब की खिदमत पेश कर दूंगा। तो उन्होंने ऐसा जवाब दिया, सहाबा कराम थे, वो जानते थे कि दुश्मन कैसे मुसलमानों को नुकसान पहुंचाना चाहता है। तो मोहतरम सामिन, कहने का मकसद ये है कि इख्तिलाफात से, हमारे इख्तिलाफात से हमेशा दुश्मनी फ़ायदा उठाया करता है। आखिर में कुछ मुख्तसर बातें कहकर मैं बात ख़त्म करता हूँ। देखिए इत्तेहाद इत्तेफाक़ के शरीय उसूल ये हैं कि हम तौहीद पर बाकी रहें, मनहज सलफ़ पर बाकी रहें। इत्तेहाद का मतलब ये नहीं
कि जो है हम शिर्क को भी मान लें, कबूल कर लें, बिदात और खुराफात को भी कबूल कर लें, नहीं, हम जो है तौहीद पर बाकी रहेंगे, मनहज सलफ पर बाकी रहेंगे। हाँ, जो फुरूई मसाइल हुआ करते हैं कि नमाज में रफुल दैन करना है नहीं करना है, हाथ कहाँ बांधना है, इस तरह जो फुरूई मसाइल हुआ करते हैं, इनमें जो है हम इख्तलाफात को कबूल भी कर सकते हैं, हम इनमें जो है ना थोड़ी मुदाहनत बर्दाश्त भी कर सकते हैं, लेकिन जो तौहीद के जो मसाइल हुआ करते हैं, अकीदे के जो मसाइल हुआ करते हैं, उनमें किसी भी तरह से सौदेबाजी और साजबाज ये नाजायज़ है। फिर इसी तरह जो है किताब और सुन्नत, जब कभी इख्तलाफात हो, जब कभी इंतशार हो मुसलमानों में, तो हल करने का एक ही ज़रिया कि हम किताब और सुन्नत तरफ रुजू हों, वो एक ही एक ज़रिया हुआ करता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन फ़रुद्दूहु इलल्लाहि वर्रसूलि इन कुंतुम तुमिनूना बिल्लाहि वल्यौमिल आखिर। जहाँ कभी इख्तलाफ हो जाए, लड़ाई झगड़ा हो जाए, इनको हल करने के लिए तुम किताब और सुन्नत तरफ रुजू हो जाओ। आखिरी बात मोहतरम सामईन, इत्तेहाद और इत्तिफाक को बाकी रखने का एक बड़ा ज़रिया ये भी है कि हमारे जो बड़े हुआ करते हैं, हमारे जो सरबरा हुआ करते हैं, अगर इस्लामी हुकूमत हो तो अमीरुल मोमिनीन, या मुसलमानों को जो ज़िम्मेदारान, मसाजिद के ज़िम्मेदारान, मदारिस के ज़िम्मेदारान, मुस्लिम जमातों के ज़िम्मेदारान, हमसे बड़े जो हुआ करते हैं, हमेशा उनकी इताअत किया करें। उनकी इताअत में बरकत है, उनकी इताअत में खैर है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम। उलिल अम्रि से मुराद मुसलमानों के जो उलमा हुआ करते हैं और जो मुसलमानों के ज़िम्मेदार हुआ करते हैं, हमेशा उनकी ताईद में रहें, उनके साथ रहें, उनके खिलाफ ना जाएं। ज़रा ज़रा सी बात पर उनसे इख्तलाफ करना, अलग अलग मसाजिद बनवा लेना, अलग अलग जमात बनवा लेना, गुरोह बनवा लेना, एक अलग से अपनी जमात बनवा लेना, ये जो है मुसलमानों को कमज़ोर कर दिया करता है। और जो मुसलमानों के जो ज़िम्मेदार हुआ करते हैं, भले वो इल्म में आपसे कम ही क्यों ना हो, मकाम मरतबे आपसे कम ही क्यों ना हो, आप बहर सूरत उनकी इताअत करेंगे। उनके बुरा भला कहना, महफिलों में उनकी बेइज्जती करना, उनकी तनकीस करना, उनकी इज्जतों को उछालना, ये जो है जहाँ इस्लाम में शरान नाजायज़ हैं, वहीं इससे मुसलमानों ही का नुकसान हुआ करता है। मुसलमान ज़िम्मेदारों के ख़िलाफ़ बोलना, उनकी बेइज्जती करना, फिर इसी तरह उनकी बात को ना मानना, जहाँ पर अल्लाह ताला को नाराज़ करना है, वही इत्तेहाद इत्तिफाक़ को ख़त्म करने वाली चीज़ें। तो देखिए, मुसलमान जो ज़िम्मेदार हुआ करते हैं, भले वो आपसे इल्म में कम भी हों, मरतबे में कम भी हों, लेकिन जो आपके ज़िम्मेदार हुआ करते हैं, जो कायद हुआ करते हैं, उनकी इताअत करना, फरमा बरदारी करना, ये इत्तेहाद इत्तिफाक के लिए बहुत ज़रूरी हुआ करता है। मोहतरम सामईन, इत्तेहाद इत्तिफाक मुसलमानों के लिए, उनकी कामयाबी के लिए, उनकी फलाह बहबूदी के लिए, दुश्मनों के सामने अपना आप मजबूत करने के लिए सबसे बड़ी चीज़ है। ज़रूरत इस बात की है कि मुसलमानों के इस पुरफितन माहौल में हम अपने आप में, अपनी सफ़ों में, मुसलमान आपस में, ख़ानदान वाले आपस में, एक इलाके वाले आपस में, एक मस्जिद के ज़िम्मेदारान आपस में, एक मस्जिद के सारे मुसलमान आपस में इत्तेहाद इत्तिफाक़ को बाकी रखें, इंतशार से दूर रहें। यकीनन शैतान मुख्तलिफ खेल खेलेगा, यकीनन शैतान मुख्तलिफ तरीक़े से तफरक़बाजी फैलाएगा, लेकिन असल मोमिन वह हुआ करता है जो बहर सूरत इत्तेहाद को बाकी रखे। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला मुझे आप तमाम मुसलमानों को अपनी सफ़ों में इत्तेहाद इत्तिफाक़ पैदा करने तौफीक अता फ़रमाए, और अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी सफ़ों से इंतशार को, तफरक़बाज़ी को, इख्तलाफात को अल्लाह ताला ख़त्म फरमाए, और इस इलाके में यहाँ के जो ज़िम्मेदारान हैं, अल्लाह ताला उन्हें और ज़्यादा खिदमत की तौफीक अता फरमाए। यहाँ मसाजिद की तदाद बढ़े, मदारिस की तदाद बढ़े, यहाँ पर जो मसाजिद मदारिस हैं, अल्लाह ताला उनकी हिफाजत फरमाए, दुश्मनों की हसद से, उनकी बुरी निगाहों से अल्लाह ताला तमाम मराकिज़ इस्लाम की, इस्लाम के किलों की हिफाजत फरमाए। سبحانك اللهم ربنا وبحمدك واشهد ان لا اله الا انت واستغفر واتوب اليك وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته।